इतनी सारी गाड़ियों में से कैसे पहचान कौन सी गाड़ी चोर ले जा रही है, लेकिन मैं फिर भी पहचानने का कोशिश करता हूँ। यही गाड़ी चोर ले जा रहा है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। उसका तो पापड़ी बन गया।